हेलो दोस्तों, क्या आप भी सूखी खांसी से परेशान हो रहे हो? तो आपके लिए लेके आया हूँ आज मैं ये चूसने वाली टेबलेट, जिसका नाम है अल्कोफ डीएक्स। जिसमें आपकी सूखी खांसी के लिए एक अच्छी टेबलेट है ये। और इसका यूज़ एक टेबलेट सुबह शाम कर सकते हो आप, या दिन में 3 बार भी इसका यूज़ कर सकते हो। इसे यूज़ करने के बाद आपको पानी नहीं पीना रहता है आधे घंटे तक। आपको इस टेबलेट को यूज़ करने के बाद आधे घंटे तक पानी नहीं पीना है, ठीक है फ्रेंड्स। और अगर आपको इसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहिए तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको अगला वीडियो किस पे चाहिए आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं।